तो नानी की क्या करती है? बस मक्खी। How are you? I am your father. हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैं ऐसा करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे। तो दोस्तों स्वागत करते हैं आप लोगों को मैं ये न्यू ब्लॉग में। और आज का ब्लॉग मैं अभी स्टार्ट कर रहा हूँ रात के 8 बजे। और मैं इसीलिए स्टार्ट कर रहा हूँ क्योंकि मैं बहुत दिनों से मैं सोच रहा था कि एक मैं ऑनलाइन पार्सल मंगाया था जो कि फ्लिपकार्ट से, वो ये रहा। और जिसका अनबॉक्सिंग करना बाकी था और इसीलिए इस अभी रात हो चुका है और आज कोई वीडियो नहीं बन पाया, जिसके कारण मैं सोच रहा हूँ कि क्यों ना इसका अनबॉक्सिंग किया जाए और आप लोगों को दिखाया जाए इसमें क्या है क्या नहीं है। तो चलिए दोस्तों इसको अनबॉक्सिंग करते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं इसमें क्या है और क्या नहीं है। तो दोस्तों पार्सल रहा कुछ इस तरह का, और जिसे देख ही होंगे क्योंकि हम नहीं थे घर पे तो थोड़ा खोला हुआ था। और चलिए इसको खोलते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं इसमें क्या है और क्या नहीं है। तो चलिए। तो दोस्तों ये है जो मैं मंगाया हुआ था ऑनलाइन, आप लोग देख ही रहे होंगे। यदि इसी को आप देखे होंगे इससे पहले तो कोई बात ही नहीं, यदि आप नहीं देखे होंगे तो इसका आज रिएक्शन लेने वाला है। यह है कैक्टस साउंड इफेक्ट, जो कि इसको यह बोला जाता है, जो आप जो बोलिएगा वो यही बोलेगा। तो जिसको पहले आप एंड्रॉयड मोबाइल में जैसे बिल्ली कैट का जो था इसका वॉइस, उसी तरह ये भी है। तो इसमें लाइट वाइट सभी सिस्टम है। चलिए इसको लेते हैं, अभी ओपन करते हैं और इसका रिएक्शन लेते हैं नीचे में जाके अपने फैमिली के साथ। और चलिए इसको रिएक्शन भी देते हैं और आप लोगों को रिएक्शन भी इसका दिखाएंगे। तो ये रहा कुछ तरह इस तरह का। चलिए इसको निकालते हैं। दोस्तों ये निकल चुका है और ये है इसका पार्ट पुर्जा कुछ। और इसका जो ओपन करने का सिस्टम है सो ये है इस तरह का। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। और ओपन हो चुका है। देखिए मैं जो बोल रहा हूँ वो ये भी बोल रहा है, देख लीजिए आप। तो दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा फनी लग रहा है मुझे। तो इसीलिए इसका मैं रिएक्शन लेता हूँ जाके नीचे अपने फैमिली के साथ और आप लोगों को दिखाता हूँ ये कैसा बन पाता है इसका ब्लॉग। तो चलिए इसको दिखाते हैं जाके नीचे। तो इसका एक सिस्टम और है जिसमें आप सॉन्ग भी बजा सकते हैं अपना बर्थडे का, और दिखाते हैं आप लोगों को। तो दोस्तों और दूसरा भी है। तो चलिए दोस्तों आप चलते हैं नीचे और इसका रिएक्शन आप लोगों को दिखाते हैं इसका रिएक्शन फुल्ली वीडियो। तो चलिए। A few moments later. कि बोले रे कदाची बाबा बढ़िया ना। क्या हुआ? कहाँ हो? क्या करती तुम? A few moments later. कहाँ रहती है? मजाक ना हो। तो नानी की क्या करती है? बस मक्खी। श्री राम जय राम, श्री राम जय राम, जय जय राम। की करती है? भजन गावे छिए। श्री राम जय राम, जय जय राम। खाओ तो बेटा। जब के बजते हो जितना हिच के बजते हो
पहले हिंच का जय श्री राम। हरे कृष्ण हरे राम हरे कृष्ण हरे राम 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 हरे कृष्ण राम हरे कृष्ण हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण कृष्ण हरे राम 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 हरे हरे श्री राम जय राम केहन छै ई आहो हैं? ई केहन है ये कोनो जानवर अच्छी जान लगी रो चोरी वाला के श्री राम रो हमारा गाय वाला गाय पड़ता ही हो गाड़ी पर जी हाँ चोरी वाला के ही पी ए A few moments later. यार कथी के लिए अनेरे बोझ है दूसरो बाकी से हो पाते कथी कतो से उठा के नहीं गई मिलवा मला दे पहले अरे यार मौज जगह पल पल करे कर रहे चुप साइड देख नहीं है मोबाइल से कुछ नहीं बजे है पूरा हाथ चार्ज। चार्ज है छे की दोस्त हाँ हाँ पेन लॉक मला बहिने और जो बजतो हो जत्ते तो दाम हो पैसा खून कर दो नहीं नहीं गाड़ी नहीं पड़ी हंस लो ने हेलो हेलो हाउ आर यू आई एम योर फादर यार इंटरेस्टिंग है ना वीडियो में लगाए छे एखन बन रहल है फुल रिएक्शन वीडियो कैसन है रे बताओ ना रे भाई कैसा है ये अरे कैसा है ये मस्त है यार हैं मस्त है ना उसी का काम है तो दोस्तों आज मैं बता दूं जो बोलेगा वो बोलेगा ये आज मैं एक दुनिया के एक ऐसे युवा से मिलाने जा रहे हैं जो हम जैसे बोलेंगे वो भी वैसे ही बोलेगा इंसान की तरह ना दोस्त तो आज का रिएक्शन ब्लॉग बस इतना ही बन पाया क्योंकि रात का टाइम और हमारा भी फैमिली पूरा आया नहीं है जिसके कारण मैं ब्लॉग चुप ना भाई कहाँ हो अरे मारो तो आज का ब्लॉग यहीं पे एंड करना पड़ेगा क्योंकि मेरा फैमिली अभी तो पूरा आने आया है इसके बाद रिएक्शन पूरा हो नहीं पा रहा है और इसीलिए ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं और मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट ब्लॉग में तब तक के लिए बाय और इसका रिएक्शन भी आपको दिखाएंगे दिन में दूसरे ब्लॉग में वो देखने को मिलेगा तो चलिए ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं और आप लोगों को मिलाते हैं दूसरे ब्लॉग में और यदि तो वीडियो को शेयर करिए और लाइक करिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को तो चलिए मिलते हैं आप नेक्स्ट ब्लॉग में तब तक के लिए बाय।